शीत पवन जब कफ जगाए, मंद पड़े तन अग्नि। उष्ण पान तुलसी सोंठ से, देह रहे शुभ लग्नि। मतलब जब शीत हवा यानी ठंडी हवा चलने पर हमारे शरीर की पाचन अग्नि भी मंद हो जाती है और शरीर का कफ बढ़ने लगता है। तब उष्ण पान गर्म पेय यानी तुलसी और सोंठ का पेय जब हम पीते हैं तो हम स्वस्थ रहते हैं और हमारी पाचन अग्नि भी सही रहती है। तो सर्दियों में इसका इस्तेमाल जरूर करें।